जय हिंद, आदाब। आप देख रहे कौमी एकता न्यूज चैनल। नजर डालते हैं आज के खबर। फैसपुर में बुधवार को हुई अचानक तेज बारिश और तूफान ने लोगों और व्यापारियों को बड़ी मुश्किल में डाल दिया। बुधवार का हाट बाजार होने से सुबह सुबह ही दुकानदार अपना सामान लेकर पहुंचे थे, लेकिन बारिश ने उनका सारा सामान भीगा दिया। सब्जी और फल विक्रेताओं को सबसे ज्यादा नुकसान झेलना पड़ा। कपड़े और किराना का सामान बेचने वाले व्यापारी भी परेशान नजर आए। ऊपर से बारिश के चलते खरीदार भी कम आए, जिससे उनकी कमाई। व्यापारियों का कहना है कि पहले से ही मंदी का माहौल है और ऐसे में बारिश ने उनकी कमाई और नुकसान दोनों को बढ़ा दिया। कुल मिलाकर फैसपुर का बुधवार बाजार इस बार बारिश की भेंट चढ़ गया। अगर आपने अभी तक के हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।